दोस्तों एयरप्लेन बटन तो हम सभी के फ़ोन में होता है, मगर इस एयरप्लेन बटन के अंदर का हिडन ट्रिक कोई नहीं जानता है। यदि आप जानना चाहती हो ना सबसे पहले एयरप्लेन बटन का हिडन ट्रिक, तो आपको करना क्या है, फ़ोन डायलर को ओपन कर लेना है, डायल करना है *#4636##* डायल करेंगे। फ़ोन इन्फॉर्मेशन में जाएंगे, नीचे आपको मोबाइल रेडियो पावर दिखेगा, इसको ऑन कर दीजिएगा। उसके बाद क्या होगा, आप अपने मोबाइल को एयरप्लेन बटन को ऑन भी कर दोगे ना, फिर भी आपके मोबाइल का इंटरनेट चलेगा। आप देख सकते हो मेरा मोबाइल एयरप्लेन मोड में है, फिर भी मैं अपने मोबाइल का इंटरनेट चला रहा हूँ। आप भी चला सकते हो 5G के स्पीड में। तो वीडियो को लाइक शेयर फॉलो करें। बाय।